नमस्कार, ऑल इन वन चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे मिक्सर। ठीक, मिक्सर अगर ख़राब हो जाता है उसका, तो आप लोग कैसे घर पर उसका ब्लेड बदल सकते हैं देख लीजिए। चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन घंटी दबा दे, जिससे कोई भी वीडियो बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। देख लीजिए कैसे बदलेगा। ये आपको मार्केट में ब्लेड मिल जाएगा। ठीक, 25 से 30 रुपये इसका रेट है। ये आप आसानी से लेकर बना सकते हैं। बनाइए। ठीक, साइकिल आप लोग ऐसे बदल सकते हैं। ठीक, बहुत आसान है। इसमें आप लोगों को कोई झंझट नहीं होगा। इसका जो नट होता है, इसका चूड़ी उल्टा होता है। ठीक, जैसे आम नट जो होता है, नट बोल्ट जहाँ से आप खोलेंगे जिस ओर से, उस ओर से यह कसा जाता है। देखिए यह फिट हो गया। ठीक, आप ऐसे घर पर लाकर बना सकते हैं। चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन घंटी दबा दे, जिससे कोई भी वीडियो बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। इसे आप जब भी लगाएं तो इसमें कई वार्सल होता है, उसे आप ध्यान देकर लगाएं कि ज़्यादा डग नहीं रहना चाहिए और ज़्यादा टाइट नहीं रहना चाहिए। ठीक, कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। नमस्कार।